ठीक है, रखो रखो, फेंको बाहर, फेंको सारा सामान, कोई नहीं कोई नहीं। ये तेरा सारा सामान आ गया, उसको ले और जा, सामान तेरे को। मेरे टूल अभी अंदर ही रह गए। हाँ तो कोई बात नहीं, भैया से ले लूँगा, मैं यही बैठा हुआ हूँ। ये मेरी बाइक की चाबी। सामान फेंक दिया ना मेरा बाहर, कोई बात नहीं, पैसे मांग लिए मैंने, मेरे हक के पैसे मांगे मैंने, इसलिए मेरा सारा सामान फेंक दिया बाहर निकाल के रोड पे। मैंने इनके पास काम किया है, कमल कपूर है इनका नाम। सामान ये पड़ा, ये उनकी गाड़ी है, ये गाड़ी का नंबर है।